अब इसका जो है ब्लेड चेंज कर देते हैं। इसमें क्या होता है, मसाला बारीक नहीं हो रहा है, ठीक है। जैसे कि हमने ब्लेड निकाल दिया, अभी दूसरा ब्लेड डालते हैं। जैसे कि ये वाला हम ब्लेड इसमें लगाएंगे, ठीक है। ये 6 वाला ब्लेड है, अच्छे से बारीक होता है इसमें। अभी जैसे कि देख पा रहे हैं, हम टाइट कर दे रहे हैं, ठीक है। अभी टाइट कर दिया, अभी हम चला के चेक करते हैं।